साहेबांनी ज्या जाऊन जे काम केलं ते खरंच लोकांच्या मनामध्ये इथले मतदार म्हणतात आहे की म्हणजे ते तर आमदार सुद्धा पंचा हे कितपत का काय वाटतं तुम्हाला अरे कालच्या सभेमध्ये आमचे सर्वांचे नेते आदरणीय सुनील केदार साहेबांनी या बाबतीमध्ये अतिशय स्पष्टपणे सांगितलेलं आहे की जो व्यक्ती मातोश्रीवरचं मीठ खाऊन मातोश्रीला बैमान झाला मातोश्रीच्या विरोधामध्ये बोलला त्या माणसाला निवडून आम्ही येऊ देणार नाही त्यामुळे आदरणीय सुनील केदार साहेब आदरणीय आमचे खासदार श्यामकुमार बर्वे साहेबांनी ही भूमिका घेतली पण मातोश्रीचा आता ये मातोश्रीचा कॅन्डिडेट आहे ना इकडे विधानसभा चुनाव आहे किती नेता नगरिका सुनावलेला आहे ये यहाँ की जनता के आनमान सम्मान की लड़ाई है क्योंकि यहाँ पे पिछले 20 वर्षों से जो विद्यमान आमदार है उन्होंने विकास के नाम से सिर्फ पांच रोड का काम किया है और अभी आपने देखा होगा कुछ महीने से उन्होंने महिलाओं के लिए थोड़ी बड़ी शर्मिक सर शर्म को भी शर्मा जितनी शर्मा हरकत उनके द्वारा की जाती है पेड़ बांधने का काम महिलाओं का जो प्राइवेसी वाला जो एक तो वर्ग में जो जो चीज आती है वो खुलेआम लोग दस रुपये के पेड़ आप बताइए किसी भी किसी हाँ। भी विधायक के लिए सैनिटरी पेड़ भागना कहाँ तक वाजिब हो सकता है यदि विकास की यह परिभाषा भाषा है तो मेरे मानना ये, ये विकास के नाम पे सिर्फ बकवास है इसमें बुराई क्या है लेकिन बुराई ये भारे है, है मैम कि हमारी आंतरिक महिलाओं की सुरक्षा की दृष्टि ऐसी दस रूपए विकास आदमी गाँव लोगों को जनता को तो ये कोई विकास नहीं होगा यहाँ पे शिक्षा होना चाहिए यहाँ पे रोज़गार होना चाहिए यहाँ पे बेरोजगारी के विषय में बात होना चाहिए स्वास्थ्य के लिए कोई जो नया पीएससी नया स्वास्थ्य केंद्र नहीं खोला के कभी रोजगार भी युवाओं को देने की बात नहीं की आप बताइए मुझे कि बाधा रोड किसानों को दिया जाएगा लेकिन किसानों को बच्चों को जो शिक्षा आज जो शिक्षा लोग लेके खरीद रहे हैं वो आम आदमी की बस की बात नहीं रहेगी और मैं चाहता हूँ कि अब ये नेता और की लड़ाई है यहाँ जो तो बीस शासक नेता था उसकी पहचान सिर्फ ऐसी रह गई है लेकिन नेतृत्व जो व्यक्ति तो बगैर किसी यंत्र तंत्र शासकीय षड्य के यहाँ के दो उन्होंने सम्मान दिया स्कूल और शिक्षा की बात की रोजगार का, का काम किया ऐसे नेता का यहाँ पर आके लोगों को एक साथ एक धागे में जोड़ के पीड़ों रखना इस क्षेत्र के लिए बड़े सौभाग्य का विषय है की मूलक साहब जैसा व्यक्ति जो जनता को अपनी सेवा दे हैं और हमारा प्रतिनिधि तो लिए आज मैदान जनता का दायित्व बनता है बघू शकता रामटेक मतदारसंघामधून नेता आणि नेतृत्व ह्या दोन गोष्टी वेगळ्या झालेल्या आहेत येत्या वीस पंचवीस तारखेला मतदान आहे तेवीस तारखेला रामटेकची जनता काय निकाल देते याकडे संपूर्ण महाराष्ट्राचं लक्ष लागलेलं आहे मी डॉक्टर ममता खांडेकर सतराध्यक्षा